दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं वेच पोटेटो लॉलिपॉप्स तो उसके लिए यहां हमें लगेंगे तीन से चार कदू कस्त किवे बॉइल आलू आधा कब जितनी पत्ता गोवी आधा कब जितने मटर आधा कब जितनी गाजर आधा कब जितनी शिमला मिर्च यहां शिमला मिर्च वह हमने गाजर को कदू कस्त कर लिया है उसके बाद हम यहां डार रहे हैं एक कब जितना धनिया एक बारी कटीवी हरी मिर्च एक चमच लाल मिर्च पॉर्डर एक चमच नमक और एक चम्मच आमचूर पॉर्डर अब हम डालेंगे इसमें एक चम्मच चाट मसाला इसमें हम डालेंगे आदा चम्मच गरम मसाला एक चम्मच जीरा पॉर्डर और एक चम्मच जिंजर गालिक पेस्ट आखिर में हम इसमें डालेंगे आधा कप जितना चावल काटा अगर आपके बास चावल काटा नहीं है तो आप ब्रेट कम भी यूज़ कर सकते हैं आधा कप जितना अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसका एक डो बना लेंगे यहाँ पर आपको रोटी के आटे जैसा डो बनाना है इसका यहाँ आप देख सकते हैं डो अच्छे से बन चुका है हमने इस पर थोड़ा सा तेल लगा लिया था आपको कुछ इस तरह से इसके बॉल्स बनाने है अब हम इसके लिए स्लरी बनाएंगे तो उसके लिए हम यहाँ पर डालेंगे दो चम्मच जितना मैदा और दो चम्मच जितना कॉन स्टार्च दोस्तों आपको यहाँ पर एक चीज ध्यान देनी है जो कॉंस्टाज की quantity है और जो मैदे की quantity है वो सेम होनी चाहिए अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक ठिक स्लरी बना लेंगे इसमें हम डालेंगे आदा चम्मच जितना नमक और आदा चम्मच जितनी काली मिर्च इसे हम वापिस से एक और बार मिला लेंगे हमारी स्लरी यहां बन चुकी है अब हम इन बॉल्स को इस लरी में डिप कर लेंगे अच्छे से और इस पर थोड़े ब्रेट क्रम्स लगा लेंगे दोस्तों हम ब्रेट क्रम्स इसलिए लगा रहे हैं ताकि जो हमारे बॉल्स से वो क्रिस्पी बने हमने यह आप एक कडाई में तेल भी गरम कर लिया है मीडियम हाई फ्लेम पे अब हम इन बॉल्स को इसमें डाल देंगे कुछ इसी तरह से हम और भी बॉल्स बना लेंगे और इसे हम गरमा गरम तेल में डाल देंगे हमें इन बॉल्स को डीप फ्राय करना है जब तक यह गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते दोस्तों आप यहां देख सकते हैं हमारे जो वेज, पोटेटो, लॉली पॉप से वो अच्छे से डीप फ्राय हो चुके हैं और एकदम गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी भी हो चुके हैं अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे आप इन बॉल्ड्स को केचप के साथ या धनिय पुदेने की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्यू फॉर वाचिंग